मैं अभी आपको डायोडर कैसे फिट करते हैं ये दिखाता हूँ। ठीक है, अभी आपको टाइल का माप लेना पड़ेगा। 42 इंच पे इसका सेंटर लेंगे आप। अभी मैंने लिया हुआ है, इसके हिसाब से पाइपिंग भी किया है। अभी मैं आपको कैसे बैठाते दिखाता हूँ। और मेरे प्लम्बर दोस्त को भी देखो, आप गलती हो गई हो तो रिपेयर कर सकते हैं इससे। ये भी हम ये सॉल्यूशन लगाएंगे और ये हॉट को जोड़ रहे हैं। फिर कचरा वगैरह कुछ भी नहीं लगना चाहिए, नहीं तो लीकेज होने के चांसेस हो सकते हैं। फिर सी पी यू सी का ही सॉल्यूशन लगाना जरूरी है। देखिए मैंने भी हॉट का जोड़ दिया है। तो हम ठंडे पानी का जोड़ेंगे, कोल्ड पानी का। ये भी हमने कोल्ड पानी का फिट कर दिया है इसको। ये पूरी तरह जॉइंट बैठता है कि नहीं देखेंगे, चेक करेंगे। बैक नहीं मारना चाहिए। तो पीछे थोड़ा अटक रहा है। हाँ, अभी हमारा ये डायोडर फिट हो गया है। अभी इसका हम स्पाउट फिट करेंगे। स्पाउट टाइल फिनिश से 2 फीट होना चाहिए। 24 इंच टाइल फिनिश से उसका सेंटर होना चाहिए, तो आपका सही बिठ जाएगा। सॉल्यूशन लगाते हो दोनों तरफ लगाने का, पाइप को भी लगाने का और अपने फिटिंग को भी लगाने का। इससे क्या होता है, तो जॉइंट कभी भी नहीं खुलेगा। आप बाद में प्रेशर पंप भी लगाएंगे तो भी नहीं खुलेगा। तो एक तरफ लगाएंगे तो प्रेशर पंप लगाएंगे तो जॉइंट छूट सकता है। ये हमने स्पाउट फिट कर दिया है। शॉवर फिट करेंगे। बरोबर आहे का? शावर का हाइट टाइल फिनिश से 7 फीट होना चाहिए, 7 फीट। तो इससे क्या होता है, वो रेन शावर वगैरह लाएंगे तो सही बिठ जाएगा और उनको हेड भी मिल जाती है।
ये अपना हो गया शावर फिट। हम अभी इसको लंबा करेंगे।